हेलो दोस्तों, देखिए अभी हम घूमने निकले हैं उत्तराखंड नीम करोली धाम। बट उससे पहले रास्ते में हमें ये व्यू लगा बहुत अच्छा। जहाँ पे हम रुके हमने देखा, यहाँ का देखिए आप, जो इस टाइम में व्यू है ऐसा लग रहा है सुबह मॉर्निंग 4 से 5 बजे का है। बट यहाँ पे टाइमिंग हो रखी थी 2:30 से 3 बजे की। और इतनी